विश्रम आहे विश्रम बोल नका सावधान या ठिकाणी गेल्या वर्षापासून पंधरा ऑगस्ट आणि सव्वीस जानेवारी हा राष्ट्रीय सण बायासाहेब किशोरीजी डंडोरे यांच्या अजिपत्याखाली यांच्या मार्गदर्शनाखाली अखंडपणे या एरियामध्ये चालू आहे या ठिकाणी भर अशी पडली आहे मित्रांनो आमच्या आमच्या या भगिनी आमच्या भाभी या लोकप्रतिनिधी आहेत आपला आवाज बुलंद करण्यासाठी त्या मध्ये जाणार आहेत आणि हाऊस मध्ये गेल्यावर ज्या तुमच्या अडचणी असतील समस्या असतील त्यांचं ते निवारण करतील या ठिकाणी या नवनिर्वाचित अशा शिष्य धंडोरे उपस्थित झालेल्या आहेत आपला राष्ट्रीय कार्यक्रम हा हेवे दाव्याचा कार्यक्रम नाही हा हा राष्ट्रीय कार्यक्रम आहे म्हणून आपल्या नवनिर्वाचित नगरसेविका शेषुबाई शिवचरणजी ढंडोरे यांच्या शुभ हस्ते माल्यापण होईल आणि नंतर भयासाहेबांच्या साहेबांच्या हस्ते नार फडील आणि या ठिकाणी ध्वजारोहण भया साहेबांचा होणार आहे आणि खाऊ वाट होईल तुम्हाला ज्या तुम्ही या ठिकाणी आलेला आहात आणि या ठिकाणी मान्यवरांच्या शुभेच्छा पण वाटत होतील या ठिकानी में आदमीना विनंती करतो एक मिनट रे सवाल पुरवाय आपको आले लेवाल दस्तो जला के दोनों जला देंगे नहीं करेंगे आ 2 मिनट के लिए आ जाओ भारत माता की जय बच्चा आओ निका तुम पास में आओ आओ पास में वो हाथ भी लगाया क्या उधर का हाथ चलो

प्रजासत्ताक दिनाचा हा झेंडा आपले भैयासाहेब धंडोरे आणि त्यांच्या सुविधा पत्नी शेषीबाई धंडोरे यांच्या शुभच्छा होईल आपण सर्वांनी राष्ट्रगीत साठी तयार राहायचं आहे सावधान मध्ये आपण सर्वजण त्या ठिकाणी झेंडा येईल आपण सर्वांनी एक साथ राष्ट्रगीत सुरू करेंगे मातृभूमिका तन मन सारा जेना हमारा विजयी स्वी मंगा प्यारा हमारा न इसकी पाए, जाने पाए चाहे चांद भारत या हो. बाबासाहेबांनी एक आपल्याला दिशा दाखलेली आहे त्या दिशावर सर्व सगळित समाजचे लोक सर्व जाती धर्माचे लोक त्यांच्या दाखवलेल्या दिशा हमी है दिशा चालने सभी लोग वो दिशा पे चलते हुए महसूस हो रहा है कि बाबा साहब ने जो दिशा हमको तो दिया था वो तो किसी ने दिया नहीं दिशा वो मार्गदर्शन के वजह से आज हम सब संकटित होकर यहाँ खड़े हैं जो अधिकार कभी हमको राजा महाराजाओं के टाइम में बोलो या और कोई टाइम में बोलो हमको नहीं मिला संगठित होने का संगठित होके हमारे विचार हमारे लोगों को देने का अधिकार नहीं था आज हमको बाबा साहब के वजह से वो अधिकार भी मिला है कि हम हमारा दुख सुख हमारे लोगों के सामने मान सकते हैं अधिकारों के सामने मान सकते जो भी अपनों पर अत्याचार होता है अन्याय होता है यह समझो हम पे हम पे अच्छे के वर्षा होता हुआ तो भी हम उनका नाम लेते हैं मित्रों इसलिए बाबा साहब ने जो अपनी बनाया था कि भाई पंद्रह अगस्त हो छब्बीस जनवरी हो उस दिन कोई धार्मिक कार्यक्रम नहीं है राष्ट्रीय कार्यक्रम है धार्मिक कार्यक्रम के अंदर का ध्यान विचार करता कि भाई मैं राम जी का नाम लिख लूँ मैं बाबा साहब का नाम लिख लूँ मैं धार्मिक जो संत उनका नाम लिख लूँ यहाँ उसका कोई डर नहीं है यहाँ जो जो लोगों ने अपनी समाज के लिए जो गरीबों के लिए जो भी भूमिका अपनी ही है वो हमने और उन्होंने फॉलो करें इसलिए आज हम अपन सभी जो खड़े मित्रों मेरे आप एक ही की है अपन गरीब लोग हैं अपने बच्चों ने सीखने को होना बाबा साहब ने बोले कि जो सीखेगा वही सीखेगा अपन तो अपने बच्चों को सिखाएंगे नहीं तो ना तो वो जीखेंगे ना अपन जीखेंगे जब बच्चा बड़ा होता है और वो अच्छे काम करता है अच्छे लोगों को उठा बैठता है अच्छी दिशा लोगों को देता है अच्छी दिशा को देता है उसके बाद लोगों को लगता है ना कि ये बच्चा होनहार है तो उसे मेरे भाइयों तुम्हारे तो हाथ जोड़ के अपने घर में बच्चा हुनर होना ही होना है किसी के पीछे नहीं होना तुम के भी साथ में होना उसके बराबर ही में होना जब भी तुम्हारा तुम्हारा तुम्हारे कुटुंब का और तुम्हारे समाज का गरीब समाज जो भी है गरीब समाज है, उनका दलित समाज के लोग सभी समाज के लोग दलित तो हो आदिवासी हो जो जो लोगों को संधि दिया है बाबा साहब ने वो संधि का तुम चुना करो ये भी तुम्हारी समाज का तुम्हारे देश का तुम्हारे गांव का तुम्हारे परिवार की तुम्हारे समाज का नाम <laughs> <देखो। laughs>